गाइस, दिस इज हॉस्टल किचन। एक्चुअली मुझे काफी लोगों ने कमेंट सेक्शन में पूछा कि मैं कौन सा केटल यूज करता हूँ। सो ये है दिव्या का इलेक्ट्रिक केटल और मैं अभी तक जितनी भी रेसिपीज बनाया हूँ इसी केटल में बनाया हूँ। तो ये मैंने ईबे से परचेज किया और मुझे ये 389 का पड़ा है। तो पहले इसकी मैं स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। तो ये है इसकी स्पेसिफिकेशन। साइज है 11 सेंटीमीटर और पावर है 500 वॉट। और चलो हम लोग अब इसकी बिल्ड क्वालिटी चेक कर लेते हैं। तो ये रहा लिड और ये है केटल। तो इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है। ऐसा नहीं कि हाँ यहाँ से प्रेस करो तो अंदर चला जा रहा हो। काफी अच्छा मेटल यूज हुआ है। और एक और ब्रांड का आपको मिल जाएगा मार्केट में बाल्ट्रा से, लेकिन मैं उसे इसलिए प्रेफर नहीं करूंगा क्योंकि ज्यादा चल भी नहीं पाता है। 2 महीने में उसकी ऐसी तैसी हो जाती है। तो इसलिए मैं यही केटल प्रेफर करूंगा आपको। और इसमें एक और चीज है कि इसमें ऑटो कट ऑफ फीचर नहीं है, तो इसमें आप कुछ भी फ्राई कर सकते हो। तो मतलब कि जैसे ऑयल भी इसमें हीट हो जाएगा। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं एंड करता हूँ और इस केटल की लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए जिससे कि आपको नए हॉस्टल रेसिपी और हॉस्टल हैक मिल सके। तो